मेरे पास आज ओप्पो का 17 आया था, डेड सेट था। मैंने इसे जब चार्जिंग में लगाया तो 0.6 तक एम्पियर ले रहा था। और फिर उसके बाद हमने डीसी में लगा के देखा तो ये ऑन स्विच दबाने के बाद में 125 तक जाकर वापस, जैसे ऑन स्विच दबा रहे हैं वैसे देखो 125 हो जा रहा है। उसके बाद में ये 0 हो रहा है। फिर मैंने इसको खोल के देखा, मैं उसको डायग्नोस करा। मैंने इसको बिल्कुल रेडी कर दिया जो इसमें प्रॉब्लम थी। तो इन दोनों सी और रैम के बीच में जो ट्रे टूटे हुए थे उनको मैंने रिपेयर कर दिया। फिर इसको ओके करके दोनों दबा थोड़ा दबा के इसको प्रेस करके लीक रह गया। इस वजह से ये देखो इसे दबाने के बाद ऑन कर रहा हूँ। ये पूरा ऑन है, पूरा हो गया। मैंने इसको क्रैक कर दिया, पूरा ओके हो गया। प्राइस में इसका नहीं कोई आधा पौन घंटे के लिए मैंने इसे पूरा चेक करा। मुझे 30 से 45 मिनट लगते इसको पूरा डायग्नोस करने के बाद। मैंने जब इसको देखा, इसमें इसको ट्रेक करके मैंने इसको करा शॉर्टिंग करा कि इसमें कुछ थी नहीं। मैंने जैसे इसको रैम पे और इन जो इसके बीच में जो भी ट्रेक थे वो ओपन थे, गिरा हुआ हेड है। इस कस्टमर दुकानदार ने इधर साइड है, ये ओके हो गया।